गीता में कहा ममैवांशो जीवलोके जीवभूता सनातना। जो सनातन मेरा अंश जीव है वो ममैवांशो, वो मेरा अंश है। जैसे गंगा जी से 1 चम्मच गंगा जल निकालो तो गंगा जल, 1 टैंकर निकालो तो गंगा जल, तो गंगा जल ही है ना। जैसे ऐसे ही परमात्मा का अंश परमात्मा स्वरूप ही है, पर इसको जब तक देह भाव है तब तक जाना नहीं जा सकता। देह भाव, मैं स्त्री हूँ, मैं पुरुष हूँ, जड़ चैतन्य, अच्छा बुरा, जब तक द्वंद्वों में हमारी मति भ्रमित होती है तब तक हम परमात्मा स्वरूप को नहीं जान सकते। जो द्वंद्वातीत हो गया है वो सब में अपने भगवान को देखता है और अपने में भी भगवान को देखता है। सोई जाने जेहि देहु जना